बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त ठीक होंगे। भाईजान सबसे पहले मेरे चैनल ABF बाबा को सब्सक्राइब करें। अच्छा, आज हम आपके लिए लेके आए हैं माशाल्लाह दूध वाली बकरी। इसके नीचे जोन सा बताते हैं 2 किलो जोन सा ना दूध होगा माशाल्लाह। बाकी आप ख़ुद देखें और मुझे भी बताएं कमेंट में कि मैक्सिमम इसके नीचे कितना दूध होगा। मुझे तो इतना पता नहीं है इनका। आप भाइयों के लिए दूध वाली बकरी की वीडियो बनाई है और जिस भाई को भी जोन सा ना लगे कि कितना होना चाहिए इसके नीचे मुझे कमेंट में लाजमी बताएं। और ये बकरी भी इस टाइम नवाज भाई के पास मौजूद है। इस भाई को चाहिए वो नवाज भाई से रब्ता कर सकते हैं। नवाज भाई का नंबर स्क्रीन पे दिया हुआ है। और माशाल्लाह अच्छी हाइट वाली बकरी है। ज़्यादा तो नहीं कह सकते, बाकी मैक्सिमम ठीक है हाइट इसकी। और माशाल्लाह इसके नीचे ये देखें दूध कितना, इससे बैठा भी नहीं जा रहा। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा दूध है इसके नीचे। और बाकी आप भाइयों को बेहतर पता होगा कि कितना इसके नीचे दूध है। मुझे तो 2 किलो बताया गया कि 2 किलो इसके नीचे दूध है। तो बाकी आप भाइयों को जितना लगे मुझे कमेंट में लाजमी बताएं। और इसकी प्राइस भी आपने नवाज भाई से पूछनी है, उन्होंने बताई नहीं है मुझे। और आप उनसे रब्ता करें, स्क्रीन पे उनका नंबर दिया हुआ है, रब्ता करें और उनसे जो सा जिस भाई को भी चाहिए ये बकरी ले सकते हैं। इस वक्त उनके पास मौजूद है और ये बकरी भी इस वक्त गुजरांवाला में मौजूद है उनके पास। माशाल्लाह बहुत ही प्यारी बकरी है। और ये इसके साथ एक और खड़ी है, इसी की नस्ल की है। और ये अभी जो सा पठ बता रहे हैं कि पहला सुबह इसने जो सा ना बच्चे देने हैं। बाकी आप भाइयों को बेहतर पता होगा। अगर आपको पठ लगती है तो फिर भी कमेंट में मुझे बताएं, अगर नहीं लगती तो लाजमी बताएं। ठीक है, मुझे भी पता होगा किस तरह की बकरी को पठ कहते हैं, पहली दफ़ा जिसने बच्चे देने होते हैं। माशाल्लाह बहुत ही प्यारे जानवर आपके लिए लेके आया था। बाकी भाईजान मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और मेरी वीडियोस को लाजमी जो सा शेयर और लाइक